तो आप देख सकते हैं ये तड़का का मसाला है जो भी हम भून रहे हैं। और यहाँ तड़का बॉइल करके रखा हुआ है चना दाल। बस मसाला भुनाएगा तड़का लग जाएगा। तो आज है सैटरडे और सैटरडे को हमारे घर खिचड़ी बनती है। और ये दोपहर का लंच में है खिचड़ी जो मैं मसाला गोभी टमाटर बैगन सब भूंज रही हूँ। भूनने के बाद फिर यहाँ चावल धो के रखी हूँ, यहाँ दाल धो के रखी हूँ, देख ही सकते हैं। और चोखा और पापड़ बनेंगे।